नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो पे। आज हम डिस्कस करेंगे फोर्जिंग प्रोसेस के बारे में। जो हमारी फोर्जिंग प्रोसेस होती है वो किस किस तरह से की जाती है और जो हमारी फोर्ज होती है वो कितने तरह की होती है। तो जो फोर्जिंग प्रोसेस है इसका क्या मतलब होता है। फोर्जिंग का मतलब होता है कि किसी पार्ट को हीट करना, जिसके ऊपर भी हमें ये फोर्जिंग प्रोसेस करनी है, उसको गर्म करना, गर्म करके उसके ऊपर हैंड के थ्रू या फिर मशीन के थ्रू फोर्स लगाना और उसको एक शेप देना, तो उसको हम फोर्जिंग प्रोसेस बोलते हैं। तो फोर्जिंग क्या है? हीट करना किसी भी पार्ट को, वो स्टील का हो सकता है, रोट आयरन का हो सकता है, और उसको फिर शेप देना। तो ये हम कैसे कर सकते हैं? ये हम दो तरीके से कर सकते हैं। एक तो हैंड फोर्जिंग के द्वारा। हैंड फोर्जिंग जिससे हम जो हमारा पार्ट होता है उसको गर्म करते हैं, हीट करते हैं, और हाथ के साथ ही हम उसको हैमर के थ्रू हैमर लेते हैं और हैमर के थ्रू उसको शेप देते हैं। तो शेप देने के लिए जो हमारा पार्ट होता है उसको रखा जाता है एनविल के ऊपर। तो एनविल के ऊपर उसको रखा जाता है और हाथ के थ्रू, हाथ में हैमर लेके उसको शेप दी जाती है। तो हैंड फोर्जिंग क्या है कि हाथ का यूज़ करके, हाथ में जो हमारे टूल हैं हाथ के थ्रू हमें यूज़ करने हैं और जो हमारा पार्ट है उसको शेप देनी है। दूसरी होती है मशीन फोर्जिंग। मशीन फोर्जिंग के अंदर हम यूज़ करते हैं मशीन का। इसके लिए क्या होता है, हमारे पास एक पार्ट ऊपर होता है जो कि फोर्स लगाता है, मशीन का पार्ट होता है। एक पार्ट नीचे होता है जिसके ऊपर पार्ट को रखा जाता है और फिर इसको मशीन को चलाया जाता है। ये इसको प्रेस करता है और रिक्वायर्ड शेप देता है। जो ये ऊपर और नीचे वाले पार्ट होते हैं, एक फिक्स पार्ट होता है, ये जो नीचे वाला है ये फिक्स पार्ट होता है, ऊपर वाला मूवेबल होता है। तो इनके बीच में शेप्स बनी होती हैं। तो जैसी भी रिक्वायर्ड शेप चाहिए, जब हम इसको प्रेस करेंगे तो ये जो पार्ट है रिक्वायर्ड शेप के अंदर आ जाता है। तो हैंड फोर्जिंग का भी आप यूज़ कर सकते हैं और मशीन फोर्जिंग का भी आप यूज़ करते हैं किसी भी पार्ट को शेप देने के लिए। और उसके बाद आता है आपके पास ये जो फोर्ज होता है। ये फोर्ज क्या होता है? ये हमारे पास दो तरह की होती हैं। एक तो पोर्टेबल टाइप, जिसको हम कहीं भी ले जा सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह इसको ट्रांसफ़र किया जा सकता है। दूसरी होती है स्टेशनरी टाइप। स्टेशनरी जिसको हम कहीं पे ले जा नहीं सकते, एक ही जगह पे उससे काम कर सकते हैं। तो पोर्टेबल और स्टेशनरी टाइप ये होता है। यहाँ पे हमने ये दिखाई है, लगभग इस तरह की फोर्ज का यूज़ किया जाता है। इस तरह की फोर्ज का यूज़ किया जाता है। इसके अंदर देखिए कौन कौन से पार्ट्स होते हैं। ये इसकी लेग्स होती हैं, ये लेग्स हैं, ये भी लेग है। इस तरह से इसकी 4 लेग होती हैं। और यहाँ पे ये हुड होता है, इसको हुड बोलते हैं। हुड का काम क्या होता है? जो भी हमारा धुआं होता है उसको इकट्ठा करना, जो गैसेस होती हैं, हॉट गैसेस हैं, उनको इकट्ठा करना और इस चिमनी के थ्रू बाहर भेज देना। ये चिमनी है, तो इस चिमनी के थ्रू उनको बाहर निकाल देना। तो हुड के साथ ही चिमनी लगी होती है जहाँ से हॉट गैसेस या फिर जो धुआं है ये बाहर जाता है। यहाँ इसको हम बोलते हैं हर्थ। इसको हम हर्थ बोलते हैं। हर्थ यानी कि जो भट्टी है, यहाँ पे कोयला रखा जाता है और कोयले को बर्न किया जाता है, जो हमारा फ्यूल होता है। तो इसके अंदर हम 3 तरह के फ्यूल भी यूज़ कर सकते हैं। सॉलिड, लिक्विड, गैस, कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं। सॉलिड के अंदर कोयला आ जाता है या लकड़ी आ जाती है। लिक्विड के अंदर तेल आ जाता है जो हम बर्न करना चाहते हैं इसके अंदर। और गैस के अंदर कोई भी जो बर्निंग गैस है उसका यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे ये लगा होता है ट्यूयर, इसको ट्यूयर्स बोलते हैं। ये ट्यूयर क्या काम करता है? ये जो ट्यूयर है इसके अंदर से हवा पास होती है। ये ट्यूबर एक पाइप होता है। ये ट्यूबर हमारा कनेक्ट होता है ब्लोवर से। तो ब्लोवर से ये कनेक्ट होता है और ब्लोवर के थ्रू यहाँ से जो हाई प्रेशर के ऊपर एयर दी जाती है, ताकि यहाँ पे अच्छी क्वांटिटी पे एयर की सप्लाई हो सके और ऑक्सीजन मिल सके और जो हमारा सॉलिड फ्यूल है अच्छी तरह से बर्न हो सके। इसके साथ ही यहाँ पे लगा होता है वाटर टैंक। ये वाटर टैंक होता है, इसके अंदर पानी होता है। तो इसका यूज़ किस लिए किया जाता है? इसका यूज़ किया जाता है कि जब हम किसी पार्ट को यहाँ पे गर्म करेंगे, उसको ठंडा करने के लिए हम इसका यूज़ कर सकते हैं। तो इसके साथ यहाँ पे वाटर टैंक लगा होता है। तो इस तरह के जो फोर्ज के पार्ट हैं, मेनली ये पार्ट होते हैं और इनके थ्रू फोर्ज काम करती है। इसके अंदर क्या होता है, पहले जब हम इसको स्टार्ट करते हैं तो पहले इसमें लकड़ी या किसी कपड़े को तेल में भिगोकर इसको पहले जलाते हैं। फिर जलाकर ट्यूबर्स के थ्रू इसमें से थोड़ी थोड़ी हवा दी जाती है और फिर सॉलिड कोयले को, जो हमारा कोयला है, सॉलिड फ्यूल है, उसको यहाँ पे रखा जाता है और फिर उसको इस एयर की क्वांटिटी को बढ़ा के
यहाँ पे दी जाती है और कोयले की क्वांटिटी बढ़ा दी जाती है, तो वो अच्छी तरह से बर्न होना स्टार्ट हो जाता है। यहाँ पे हम पार्ट को गर्म करते हैं और फिर उसको हैंड फोर्जिंग के थ्रू या मशीन फोर्जिंग के थ्रू उसको रिक्वायर्ड शेप में लाया जाता है। अब जब यहाँ पे इसको गर्म करते हैं तो ये डिपेंड करता है हमारा कार्बन की परसेंटेज के ऊपर। जो भी हमारा स्टील है उसके अंदर कार्बन की परसेंटेज कितनी है। जैसे अगर हम लो कार्बन स्टील की बात करें तो इसके अंदर जो कार्बन की परसेंटेज है तो उसके लिए लगभग 800 से 1300 डिग्री सेल्सियस तक का टेम्परेचर के ऊपर हमें गर्म करना पड़ता है। अगर हम बात करें हाई कार्बन स्टील की तो उसके अंदर 900 से लगभग 1150 डिग्री सेल्सियस तक हमें हीट पार्ट को करना पड़ता है, इसके बने पार्ट को। अगर हाई स्पीड स्टील की बात करें तो इसके अंदर 950 डिग्री सेल्सियस से 1100 डिग्री सेल्सियस तक हम हीट देते हैं और पार्ट को गर्म करते हैं। तो अलग अलग जो कार्बन की परसेंटेज है, जैसे लो कार्बन के अंदर, हाई कार्बन स्टील के अंदर और हाई स्पीड स्टील के अंदर, तो उसके अनुसार ही टेम्परेचर रेंज को चुना जाता है। क्योंकि अगर हम कम गर्म करेंगे तो उसके अंदर क्रैक्स आ सकते हैं और ज़्यादा गर्म करेंगे तो उसके ऊपर स्केल की परत आ सकती है। तो इस तरह से जो फोर्जिंग प्रोसेस है ये हमारी काम करती है। तो ये थी फोर्जिंग और उसका जो ओवरव्यू था। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए। और ज़्यादा अपडेटेड वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक यू।